الرحیم. السلام علیکم اسٹوڈنٹس, دس از پروفیسر لیاقت علی محسن ود دا سیکنڈ لیکچر آن دا ٹاپک آف پیرل اسٹرکچرس اینڈ کوآرڈینیشن آف پارٹس آف اسپیچ اینڈ فریزز اینڈ کلازز. پریویسلی جو لیکچر ریکارڈ کیا تھا وہ اس کا پارٹ ون تھا اور دس از اے پارٹ سیکنڈ, اور اس میں ہم نے دیکھنا ہے کہ کس طرح سے دو مختلف چیزیں یا دو پارٹس آف اسپیچ یا دو فریزز یا دو کلازز کو کس طرح سے ہم جوائن کرتے ہیں اور ان میں کے درمیان ہم کوآرڈینیشن کو ڈیولپ کرتے ہیں. تو دس تھنگ شوڈ بی کیپٹ ان مائنڈ دیٹ کہ دیر از اے یوز آف کنجنکشنس ٹو کوآرڈینیٹ سم تھنگ اور ٹو جوائن سم تھنگ, بیکاز کنجنکشنز آر جوائننگ ورڈز, ایز آئی الیبوریٹڈ ان دا فسٹ لیکچر. اینڈ وین ایور وی ٹاک اباؤٹ کوآرڈینیشن اور coordination mean equal relationship. When there is equal relationship, there is the use of coordinate conjunctions or correlative coordinate conjunctions. Isme hum further in our today's lectures in first slide this is about infinitive and gerund, ke hum infinitive aur gerund ko kis tarah se aapas mein coordinate karte hain, kis tarah se unke sath hum parallel structure ko بناتے ہیں. تو انفینیٹیو یو نو اٹ از ٹو پلس فرسٹ فارم اینڈ جیرنڈ از پریزنٹ پارٹیسپل اور فورتھ فارم, کس طرح سے ہم یوز کرتے ہیں. تو فرسٹ ایگزامپل, مینی ینگ بوائز ان ٹینز لائک ہائکنگ ٹو سوئم یا سوئمنگ اینڈ بائسیکلنگ. تو یہاں پہ لائک کے بعد ہم کیا یوز کر رہے ہیں, جیرنڈ استعمال کر رہے ہیں. تو آپ کی جو کوآرڈینیشن ہے وہ کس کس کے درمیان ہے, ہائکنگ سوئمنگ اینڈ بائسیکلنگ ہوگا. تو یہ ایسا نہیں ہو سکتا ہے کہ ایک جیرنڈ ہو دوسرا انفینیٹیو ہو, رادر آل دا تھری ایلیمنٹس وچ ہیو بن جوائنڈ ود دا ہیلپ آف کاما اینڈ آر ٹو بی دا سیم پارٹ آف اسپیچ اور سیم اسٹرکچر. یہ پیرل اسٹرکچر اس کو ہم کہتے ہیں کہ جس میں سارے پارٹس جو ہے وہ سیم ہونے چاہئیں, چونکہ ایکول ہے, ایکول فوٹنگ پہ ہے, اس لیے ان کے پیرل ہونا چاہیے. اب بوائے آف 19 years موسٹلی involves in himself in riding, learning and to play at playing, in playing ہوگا. ایک اور چیز یاد رکھنی ہے کہ اس میں یہاں پہ دیکھیں ساری چیزیں کوآرڈینیٹ کر رہی ہیں, ان رائڈنگ, لرننگ اینڈ پلئنگ ہو گیا. تو ان پریپوزیشن ہے تو اس کے ساتھ ہم نے فورتھ فارم استعمال کریں گے. تو رائڈنگ, لرننگ اینڈ پلئنگ ہوگا. ہی لوز کوکنگ, شاپنگ اینڈ ڈرائیونگ اے کار ہوگا. اب یہاں پہ کوآرڈینیشن تینوں کے درمیان ہے, کوکنگ, شاپنگ اور ڈرائیونگ کے درمیان ہے. ہی انجوائز ٹیچنگ کڈس, ہیلپنگ دا پور اینڈ ٹریولنگ ہے. یہاں پہ تین چیزوں کے درمیان کوآرڈینیشن ہے, ٹیچنگ, ہیلپنگ اینڈ ٹریولنگ ہوگا. ہی ڈیڈنٹ کیئر فار ہز ہیلتھ وائل ٹریٹنگ دا پیشنٹس اینڈ ٹیک یا ٹیکنگ دا پریونٹیو میجرس. اب یہاں پہ دس از بٹ انٹرسٹنگ, بیکاز آفٹر وائل, وائل پریپوزیشن ہے تو پریپوزیشن کے ساتھ ہم کیا یوز کریں گے, ٹریٹنگ ہوگا, اور اینڈ کے بعد کیا ہوگا, ٹیکنگ ہوگا, کیونکہ وائل کے ساتھ فورتھ فارم ہے اور اینڈ کے بعد بھی فورتھ فارم لگے گی. تو یہ کوآرڈینیشن ہے یہاں پہ جیرنڈ یا پارٹیسپل کا کوآرڈینیشن ہے. دے کڈنٹ ہیلپ کمپلیننگ اباؤٹ دا انجسٹس اینڈ کیا ہوگا, آسکنگ ہوگا, کیونکہ یہ دونوں کوآرڈینیٹ کریں, کوڈنٹ ہیلپ, کوڈنٹ ہیلپ کے ساتھ کمپلیننگ ہے اور کوڈنٹ ہیلپ کے ساتھ اینڈ کے بعد بھی جیرنڈ استعمال ہوگا, کیونکہ کوڈنٹ ہیلپ کے ساتھ ہم جیرنڈ کا استعمال کرتے ہیں. اور پھر مور اوور کمپلیننگ ہے تو کمپلیننگ کی اینڈ پہ آسکنگ ہوگا, دونوں طرح سے پرسیو کر سکتے ہیں. کوڈنٹ ہیلپ کے بعد چونکہ ہم جیرنڈ استعمال کرتے ہیں تو آفٹر کوڈنٹ ہیلپ دیر کمپلیننگ ول بی یوزڈ, اور آفٹر اینڈ سیم اسٹرکچر ول بی یوزڈ. They didn't break the rule and violate the traffic rules. اب یہاں پہ دیکھیے گا, یہاں پہ دیکھنا ہے کہ یہ کوآرڈینیشن جو ہے وہ پاسٹ کے ساتھ ہے, یہ ڈیڈ ناٹ کے ساتھ ہے. تو ڈیڈنٹ بریک دا رول ہے اور وائلیٹ, اگر بریک رول نہیں کیا تو وائلیٹ بھی نہیں کیا, تو اس کا مطلب یہ کوآرڈینیشن کس کے ساتھ ہے, ڈیڈ ناٹ کے ساتھ ہے. ڈیڈنٹ کے ساتھ فرسٹ فارم بریک آ گیا تو اینڈ کے بعد بھی فرسٹ فارم آئے گا, وائلیٹ آ گیا. ٹو نو ہر and to live and live ya living with her are two different things. To isme yaad rakhna hai ki yahan pe coordination to know her hai and to live hai. To ye dono albatta dono tarah se ho sakta hai, to know her and to live ya to know her and live with her.
इसमें असल में इस तरह से है कि जब हम इन्फिनिटिव की कोऑर्डिनेशन करते हैं तो इन्फिनिटिव के साथ हम दोनों के साथ टू भी इस्तेमाल कर सकते हैं, और पहले के साथ टू लगाएंगे अगले साथ टू को मेट कर लेंगे, ऐसा भी पॉसिबल हो सकता है। लेकिन इन्फिनिटिव के साथ जेरेंड का कोऑर्डिनेशन नहीं हो सकता। ही डजंट टेल मी हाउ टू वर्क प्लान एंड फाइटिंग टू फाइट ये फाइट। अब यहाँ पे देखिएगा, हमारी कोऑर्डिनेशन है टू वर्क की, आगे हमने बार बार टू इस्तेमाल नहीं किया, प्लान है और इसका मतलब आगे भी टू के बगैर इस्तेमाल होगा, क्या होगा, फाइट अगेंस्ट एपिडेमिक्स है। अबाउट इज ट्रबल, इज टू ट्रबल या ट्रबल द माइंड सा है, इज टू ट्रबल होगा, इसके बाद हम इन्फिनिटिव इस्तेमाल करते हैं तो ये अकेला ट्रबल नहीं होगा। मूव टू द नेक्स्ट स्लाइड, देर विल बी सिमिलर स्ट्रक्चर्स, सिमिलर टॉपिक विल बी डिस्कस्ड हियर इन दिस स्लाइड, दैट इज इन्फिनिटिव एंड जेरंड एंड देयर कोऑर्डिनेशन। The purpose to impart knowledge and conduct, to conduct conducting research is a need of our. तो अब यहाँ पे the purpose to impart knowledge है, and conduct है, and to conduct है, ये दोनों इस्तेमाल हो सकते हैं, but can't be conducting research, क्योंकि to के साथ first form है और and के बाद मैंने जैसे पहले बताया कि infinitive to के साथ भी हम coordinate कर सकते हैं और अगले to को omit भी कर सकते हैं, both ways it can be used. But there is only difference ke if we want to put a stress then we use to with the kya hoga dono ke sath to use karte hain. I always, but it can be in both ways. I always appreciated his doing hard work. Kya hoga, but kya hoga, ab yahan pe coordination hai, his doing hard work hai और बट यहाँ पे कोऑर्डिनेट कनेक्शन है, तो इसके बाद हम क्या यूज़ करेंगे, अवॉइडिंग होगा, हेल्थ रिस्क होगा। स्पीकिंग सॉफ्टली एंड के साथ जो है ना वो बिहेविंग नाइसली होगा, बिकॉज स्पीकिंग जेरेंड है तो इसके बाद भी जेरेंड इस्तेमाल होगा। द प्राइम मिनिस्टर एंड टू मिनिस्टर्स कंप्लीटेड ब्रीफिंग द मैसेज अबाउट द कोरोना वायरस आर एडवाइजिंग हो जाएगा, क्योंकि एक तो ये याद रखना है कंप्लीटिंग के बाद हमने जेरेंड इस्तेमाल करते हैं ब्रीफिंग का, और ब्रीफिंग के साथ जो कोऑर्डिनेट कर रहा है वो और के साथ अल्टरनेटिव है, तो वो भी क्या होना चाहिए, एडवाइजिंग होगा, क्योंकि पीछे ब्रीफिंग है आगे भी एडवाइजिंग होगा। इन अदर वर्ड्स इस तरह से हम प्रसीव कर सकते हैं कि कंप्लीटेड के बाद जेरेंड है तो एंड के बाद भी जेरेंड होगा। A lazy person can anticipate arriving late or to get here getting abused by his boss. So here you have to find out the coordinate or parallel structure kiske darmiyan hai. So parallel structure should be equal or similar type ke hone chahiye. So can anticipate ke baad humne kya use kiya, gerund istemal kiya, aur ke baad bhi humne gerund istemal kiya, because it is same. Or moreover anticipate ke baad humne gerund hi istemal karte hain. तो सिमिलरली आर के बाद भी जेरेंड होगा, बिकॉज बोथ शुड बी पैरेलल आर कोऑर्डिनेटेड। अ गुड स्टूडेंट ऑलवेज एप्रिशिएट आंसरिंग इस क्वेश्चन, क्या होगा, बट टेकिंग एन लेक्चर। अब यहाँ पे दो चीज़ें हैं, एप्रिशिएट के बाद जेरेंड, एक चीज़ ये याद रखनी है, और दूसरी क्या है, बट चूंकि कोऑर्डिनेट कर रहा है आंसरिंग, और बट के साथ भी टेकिंग होगा। उसके बाद ही डिडंट हैव इवन अ रुपी टू बाय अ पीस ऑफ ब्रेड एंड अब क्या होगा, ईट समथिंग होगा, क्योंकि टू बाय है और टू बाय के बाद एंड क्या होगा, कोऑर्डिनेशन ईट समथिंग होगा। आई एम नॉट अफ्रेड टू स्पीक द ट्रूथ आर फेस एनी कॉन्सिक्वेंस एज ए रिजल्ट। अब यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे अफ्रेड टू स्पीक है इन्फिनिटिव और के बाद भी फेस है, यानी कि टू के साथ, ये चूंकि कोऑर्डिनेट कर रहा है तो टू के साथ फर्स्ट फॉर्म आएगी। स्मोकिंग सिगार्स आर वेस्टिंग मनी इज अ स्टूपिड एक्शन। तो सिमिलरली इन दीज एग्जांपल वी फाउंड दैट इन्फिनिटिव एंड जेरेंड विल बी कोऑर्डिनेटेड होंगे। मूव टू द नेक्स्ट, अगले स्लाइड्स में हम देखेंगे प्रपोजिशनल फ्रेजेस, एडवर्बियल फ्रेजेस और वर्ब फ्रेजेस। प्रपोजिशनल फ्रेजेस क्या होती हैं, कि जिसमें हेड जो है वो आपका प्रेपोजिशन होता है और उसके बाद नाउन या प्रोनाउन इस्तेमाल किया जाता है, तो ये प्रेपोजिशन फ्रेज कहते हैं। एडवर्बियल फ्रेज जिसमें कोई एडवर्ब हो, टाइम है, प्लेस है, रीजन है एंड एट्सेट्रा। और वो फ्रेज जिसमें एक से ज़्यादा वर्ब को जब कोऑर्डिनेट किया जाता है या लिस्टिंग की जाती है, तो
तो जब हम लिस्ट करते हैं तो वर्ब को किस तरह से हम आपस में ज्वाइन करते हैं. तो ऑल दीज विल बी डिस्कस इन दीज एग्जाम्पल्स. द प्रोडक्शन मैनेजर वॉज आस्क टू राइट हिज रिपोर्ट क्विकली एक्यूरेटली एंड इन अ डिटेल्ड मैनर. तो यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे जो आपके कोऑर्डिनेशन है वो क्विकली एक्यूरेटली इन अ डिटेल्ड मैनर है. तो इन अ डिटेल्ड मैनर जो है ना आपका क्या है, फ्रेज है, लेकिन क्विकली और एक्यूरेटली आपके एडवर्ब्स यानी वर्ड्स की सूरत में है. तो दिस इज़ नॉट अ पैरेलल स्ट्रक्चर. क्विकली है, एक्यूरेटली है, और वो दूसरा भी उसी तरह से वर्ड की सूरत में आना चाहिए. तो थॉरली कह सकते हैं उसकी जगह पे, या फुली कह सकते हैं, कम्प्लीटली कह सकते हैं इन दिस वे. बट देट शुड बी इक्वल और बी पैरेलल टू क्विकली एंड एक्यूरेटली होगा. द टीचर सेड दैट ही वॉज अ पुअर स्टूडेंट बिकॉज ही वेटेड अंटिल द लास्ट मिनट टू स्टडी फॉर एग्जाम, कम्प्लीटेड हिज लैब प्रॉब्लम्स इन केयरलेस मैनर, एंड हिज मोटिवेशन वॉज लैक्ड या लैक्ड मोटिवेशन. अब यहाँ पर कोऑर्डिनेशन देखनी है. पुअर स्टूडेंट यहाँ तक तो क्लियर है. ही वेटेड, उसके बाद कम्प्लीटेड, उसके बाद अब यहाँ पर जब एंड के साथ आया, जैसे आई अर्लियर मेंशन के कॉमा और एंड का फंक्शन, और इसके अलावा अदर कोऑर्डिनेट या कोरिलेटिव कोऑर्डिनेट कंजक्शन का फंक्शन क्या होता है, पैरेलल चीज़ों को मिलाना. तो कॉमा इज इक्वलेंट टू और एंड होगा, एंड के इक्वलेंट होगा. तो दैट्स वाई इसके तमाम स्ट्रक्चर जो है एंड के साथ वो कोऑर्डिनेटेड होना चाहिए. यहाँ पे हमने देखा कि वेटेड, उसके बाद क्या है, कम्प्लीटेड, और एंड के बाद यहाँ पे नाउन इस्तेमाल किया है. पहले दो क्लॉजेस में ये वर्ब है और अगली में सिर्फ एक फ्रेज इस्तेमाल कर दी है या एक अनदर क्लॉज इस्तेमाल कर दी है. तो यहाँ पे भी फिर उसी तरह से इस्तेमाल करेंगे वर्ब के साथ, तो लैक्ड मोटिवेशन हो जाएगा. ही सोल्ड हिज वेयर्स नॉट ओनली एट द मार्केट बट ऑल्सो द सिटी. तो नाउ यू हैव टू फाइंड आउट, यहाँ पे कोऑर्डिनेटेड जो कंजक्शन है वो कौन सा है, नॉट ओनली बट ऑल्सो है. नॉट ओनली और बट ऑल्सो देखना है कि किसको मिला रहा है. नॉट ओनली के बाद यूज़ किया गया इन द मार्केट, ये फ्रेज है, और द स्ट्रीट ये भी फ्रेज है, लेकिन पहले वाली प्रपोजिशन फ्रेज है, अगली नॉन फ्रेज है. तो इसका मतलब है कि दे आर नॉट इक्वल, दे आर नॉट पैरेलल, दे आर नॉट कोऑर्डिनेटेड. इफ़ देर इज़ प्रपोजिशन फ्रेज आफ्टर नॉट ओनली, देर शुड बी ऑल्सो प्रपोजिशन फ्रेज आफ्टर बट ऑल्सो. तो हम क्या कैसे इसको इक्वल बनाएंगे, इन द मार्केट बट ऑल्सो इन द स्ट्रीट्स होगा. द मैनेजर सेंट हिज मैसेज बोथ थ्रू पाकिस्तान पोस्ट एंड TCS होगा. अब बोथ और एंड दोनों को मिला रहा है, लेकिन बोथ के साथ आगे देखिएगा, थ्रू पाकिस्तान पोस्ट ये प्रपोजिशन फ्रेज है, एंड TCS ये नाउन है आपका. तो प्रपोजिशन फ्रेज और नाउन को चूंकि हम कोऑर्डिनेट नहीं कर सकते, ये पैरेलल स्ट्रक्चर नहीं बनेगा. तो ऐसी सूरत में बोथ के बाद अगर प्रपोजिशन फ्रेज है तो एंड के बाद भी प्रपोजिशन फ्रेज होनी चाहिए. तो कैसे इक्वल करेंगे, या तो दो तरीके हैं इसके, थ्रू बोथ पाकिस्तान पोस्ट एंड TCS लगा लें, या बोथ थ्रू पाकिस्तान पोस्ट एंड थ्रू TCS लगा लें. तो ये इस तरह से आप कोऑर्डिनेशन डेवलप कर सकते हैं. ये जस्ट एज इट इज़ दिस एग्जांपल इज सिमिलर टू द मैथमेटिकल पैरेंथेसिस में जब हम यूज़ करते हैं ब्रैकेट, छोटी ब्रैकेट जब यूज़ करते हैं, तो उससे पहले हम कॉमन ले लेते हैं, जो बाहर वाला होता है वो अंदर सभी के साथ मल्टीप्लाई हो रहा था. जैसे यहाँ पे अगर थ्रू को बोथ से बाहर ले लें तो बोथ पाकिस्तान पोस्ट ऑफिस एंड TCS, तो इसका मतलब थ्रू दोनों के साथ जो है ना वो मिल रहा है. तो सिंपली जिस तरह से मल्टीप्लिकेशन में होता है, सिमिलरली वी कैन फाइंड आउट द रिजेंबलेंस हियर इन दिस एग्जांपल एज वेल. माय पेट डॉग नॉट ओनली लाइक्स टू प्ले फेच बट ऑल्सो फॉलो अ कार. अब यहाँ पर देखें नॉट ओनली किस किस को मिला रहा है, वो ज़रा स्ट्रक्चर देखना है. नॉट ओनली के बाद पहली जो हिस्से में है लाइक्स टू प्ले फैच है, तो इसका मतलब लाइक वर्ब के साथ हो रहा है. बट ऑल्सो फॉलो अ कार, तो यहाँ पे लाइक के साथ चूंकि कोऑर्डिनेशन है तो दूसरे में भी लाइक्स होगा. लाइक्स टू प्ले फैच बट ऑल्सो लाइक्स टू फॉलो अ कार होना चाहिए, क्योंकि लाइक के साथ प्रपोजिशन होगा. फिर सवाल पैदा होता है कि अगर हम नॉट ओनली को आगे मूव कर लेते हैं, लाइक को पहले ले आते हैं, तो फिर क्या होना चाहिए, फिर ऐसे बनेगा माई पेट डॉग
लाइक्स नॉट ओनली टू प्ले फैच बट ऑल्सो टू फॉलो आ कार. तो इस तरह से फॉलो आ कार, तो इस तरह से हम कोऑर्डिनेशन डेवलप करते हैं, यानी नॉट ओनली बट ऑल्सो के बाद सिमिलर स्ट्रक्चर इस्तेमाल करेंगे, पैरेलल स्ट्रक्चर इस्तेमाल करेंगे. ही स्पेंड्स हिज टाइम आइदर इन गॉसिपिंग और प्लेइंग. अब ज़रा देखना है कोऑर्डिनेशन किसके साथ डेवलप की जा रही है, आइदर और के साथ. आइदर के बाद इन गॉसिपिंग फ्रेज है, प्रपोजिशन फ्रेज है, लेकिन उसके बाद जो है वो जेरंड है सिंपल अकेला. तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये पैरेलल नहीं है, आइदर इन गॉसिपिंग और इन प्लेइंग हो जाएगा, तो ये पैरेलल हो जाएगा, अगली भी फ्रेज हो जाएगी. और ये याद रखिएगा कि ज़रूरी नहीं है कि इन गॉसिपिंग है तो आगे भी इन होगा, ये और भी कोई प्रपोजिशन हो सकता है अगर प्ले के साथ कोई और प्रपोजिशन इस्तेमाल होना है, लेकिन स्ट्रक्चर सेम रहेगा, यानी प्रपोजिशन प्लस नाउन, जैसे यहाँ पे प्रपोजिशन प्लस जेरंड है, क्योंकि जेरंड और नाउन का फंक्शन सेम होता है. एली नाइदर अंडरस्टैंड द सिचुएशन नॉर माई प्रॉब्लम्स. तो अब ज़रा देखें, अगेन यू हैव टू फाइंड आउट नाइदर और नॉर के दरमियान कोऑर्डिनेट किसको कर रहा है. Neither understands the situation. यहाँ पे verb और object है, यानी clause है, और nor के बाद सिर्फ noun है, तो इसका मतलब है neither और nor की coordination नहीं है. अगले में सिर्फ noun है और पिछले हिस्से में या पिछला part जो है उसमें verb और object है, तो ये दोनों को parallel होना चाहिए. Ellie neither understand the situation nor क्या होगा understands my problems. तो इस तरह से ये parallel हो जाएगा. You can win the match by either diligence or by practice. अब ज़रा देखिएगा, interesting, it is very interesting to note के win the match by लग गया, by के साथ either आ गया. तो either और किस किस को मिला रहे हैं, either जो है के बाद diligence noun है और अगले हिस्से में by practice ये phrase है, preposition phrase है. तो इसका मतलब ये हुआ कि हमने parallel बनाना है. तो आइदर को अगर हम या इधर को हम पहले ले आएंगे बाय से, तो ये पैरेलल हो जाएगा, क्योंकि फिर इधर को पहले ले आएँ तो फिर कैसे बनेगा, यू कैन विन द मैच आइदर बाय डिलिजेंस आर बाय प्रैक्टिस. तो ऐसे भी हो सकता है, अगर हमने ऐसे बनाना है, अगर बाय यहाँ पे ही रहना चाहिए तो फिर ऐसे सेंटेंस बनना चाहिए, यू कैन विन द मैच बाय आइदर डिलिजेंस आर प्रैक्टिस होगा, क्योंकि यहाँ पे जब बाय अगले प्रैक्टिस के साथ वाले बाय को ख़त्म कर देंगे तो ये पैरेलल हो जाएंगे, क्योंकि डिलिजेंस भी नाउन है और आर के बाद प्रैक्टिस भी नाउन है. इसी तरह से दिस एग्जांपल्स गोज ऑन फर्दर ऑल दीज कैटेगरीज. ही अंडरमाइंस माय प्लाइट वाइजली येट विद कॉशन. अगेन यहाँ पे जो कोऑर्डिनेशन है येट के साथ कोऑर्डिनेशन है, जो कोऑर्डिनेट कंजंक्शन है, जैसे हमने पढ़ा था इन प्रीवियस जो ना कंजक्शन के इंट्रोडक्शन में, इन द फर्स्ट लेक्चर ऑफ दिस कोऑर्डिनेशन और पैरेलल स्ट्रक्चर्स, उसमें पढ़ा था कि जो येट या फैन बॉयज का जो एब्रीवेशन हम यूज़ कर सकते हैं कोऑर्डिनेट कंजक्शन को बनाने के लिए, फैन एफ फॉर फॉर है, एंड और इस तरह से नॉर बट और येट और सो. अब येट भी चूँकि पैरल या कोऑर्डिनेट्स कोऑर्डिनेटेड या कोऑर्डिनेटिंग जो है ना वो या कोऑर्डिनेट कनेक्शन है, तो इसके साथ भी सिमिलर स्ट्रक्चर होना चाहिए. अंडरमाइन माय प्लाइट वाइजली. अब वाइजली, अब येट के साथ कौन मिला रहा है, वाइजली को मिला रहा है किसके साथ, विद कॉशन. वाइजली एक वर्ड है, ये एडवर्ब है, लेकिन विद कॉशन भी एडवर्ब है, लेकिन ये एक फ्रेज है, प्रपोजिशन फ्रेज है, लेकिन एज एडवर्ब एक्ट कर रहा है, तो दोनों एडवर्ब लेकिन पैरेलल नहीं है. तो दोनों को पैरेलल बनाने के लिए अगर एक वाइजली है तो दूसरा भी उसी तरह से वर्ड होना चाहिए, तो क्या होगा, कॉशियसली हम इस्तेमाल कर सकते हैं. तो ये फर्दर स्लाइड चलेगी सिमिलर टॉपिक के साथ. दिस दीज पैरेलल स्ट्रक्चर्स आर टू बी, आई हैव गिवन मैनी एग्जांपल्स एंड अ फ्यू एग्जांपल्स हैव बीन taken from the internet, and this is a courtesy for internet sources, because we should acknowledge the contribution of others before we include them into our research and into our work, because we should it is ethics of research that we should contribute to all those people who has contribution in your work or in your
you know, imitating or some, even getting some idea. If you get from somewhere, you should contribute, we should attribute to that person. Only 3 or 4 examples have been taken from all these, all the slides. Next है, the birds are flying in the air, are sat in the trees. तो यहाँ पे आर के साथ flying है, तो आर ये चूँकि यहाँ पे connection, जो coordinate connection है वो आर है, तो पहले आर flying है, तो इसके बाद आर के साथ भी same होना चाहिए, आर sitting in the trees होगा. A determined person avoids giving in not only difficulty but also with challenges. तो यहाँ पे जो कोऑर्डिनेट कनेक्शन है वो आपका जो कोरिलेटिव कोऑर्डिनेट है नॉट ओनली बट आल्सो है. तो नॉट ओनली के बाद डिफ़िकल्टी है, बट आल्सो के बाद चैलेंजेस है. तो यहाँ पे पैरेलल करेंगे, नॉट ओनली डिफ़िकल्टी बट आल्सो चैलेंजेस होगा, तो ये पैरेलल हो जाएगा, क्योंकि जो ना इस तरह से हम इक्वल जो है ना हम यूज़ करते हैं. फिर मोर ओवर हम विद वैसे भी नहीं लगा सकते, क्योंकि ये दोनों नॉट ओनली बट आल्सो इन को कोऑर्डिनेट कर रहे हैं, तो इन ऑलरेडी प्रेपोजिशन आ गया है, तो मज़ीद प्रेपोजिशन लगाने की हमें ज़रूरत नहीं है. आई वुड रादर डाई हंग्री दैन टू बेग फ्राम अदर्स. अब यहाँ पे वुड रादर के बाद डाई है, वुड रादर के बाद हमने कहा था बेरे इन्फिनिटिव इस्तेमाल करते हैं, तो दैन के बाद अब दूसरा जो हमने कोऑर्डिनेशन डेवलप की यहाँ पे वो दैन के साथ इस्तेमाल की. तो अगर वुड डाई हंग्री है तो देन बेग फ्राम अदर्स होगा, क्योंकि देन और अदर के साथ हम सिमिलर स्ट्रक्चर इस्तेमाल करते हैं जो सिर्फ पिछले स्ट्रक्चर में हो, क्योंकि वुड रादर को दोनों कोऑर्डिनेट कर रहे हैं, यानी वुड रादर डाई है, वुड रादर क्या होगा बेग है. तो यहाँ पे दोनों सूरतों में हमने सेम स्ट्रक्चर, वुड रादर के साथ डाई अगर बेरे इन्फिनेटिव है तो देन के बाद भी क्या यूज़ होगा, बेरे इन्फिनेटिव इस्तेमाल होगा. They try to grab others' property then. अब यहाँ पे to grab है, try to grab है, then से पहले, अगर then से पहले इन्फिनेटिव है तो आगे भी इन्फिनेटिव होगा, then से पहले gerund है तो आगे भी gerund होगा, then से पहले अगर जो है बेर इन्फिनेटिव है तो आगे भी बेर इन्फिनेटिव होगा, लेकिन then से पहले अगर कुछ भी नहीं है तो फिर then के बाद हम फिर then preposition का रोल प्ले करेगा, फिर हम इसके बाद gerund भी इस्तेमाल कर सकते हैं. तो try to grab others' property then. अब यहाँ पर देखिएगा to के साथ क्या लगा, फर्स्ट फॉर्म है यानी इन्फिनेटिव है तो आगे भी इन्फिनेटिव होगा, to give them equal rights होगा. द ऑस्ट्रेलियन प्लेयर्स क्रिटिसाइज द रोल ऑफ ICC बिकॉज इट फेवर सर्टन टीम्स प्रिपेयरिंग नॉन स्टैंडर्डाइज पिचेस एंड डजेंट गिव देयर फंड्स. अब यहाँ पर पैरेलल स्ट्रक्चर देखना है, किस तरह से वर्ब को कोऑर्डिनेट किया गया है. Because it favors certain teams, एक हो गया. Preparing non-standardized pitches, ये भी parallel structure है, comma के साथ है. और फिर क्या होना चाहिए, prepares होना चाहिए and doesn't give, ये coordination है, क्योंकि तीनों जो आपकी verbs हैं वो किस में होने चाहिए, present में है, favors है, prepares है और doesn't है. Preparing जो है coordinate नहीं करता, क्योंकि सारे के सारी वर्ब की फॉर्म है, लेकिन प्रिपेयरिंग जो है यहाँ पे पार्टिसिपल इस्तेमाल किया जा रहा है. द एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ द टूर्नामेंट वुड मेक द प्लेयर्स फॉलो द रूल्स एंड इंश्योर डिसिप्लिन. अब यहाँ पे देखें वुड मेक है, वुड के साथ मेक इस्तेमाल किया, हमने मेक के बाद हमने कहा था कि हम बेर इन्फिनिटिव इस्तेमाल करते हैं, तो प्लेयर्स टू के फॉलो के साथ टू नहीं लगा, एंड के बाद भी टू इस्तेमाल नहीं होगा, इंश्योर डिसिप्लिन हो जाएगा, टू ख़त्म हो जाएगा इंश्योर के साथ. ग्लोबल वार्मिंग अफेक्ट्स ह्यूमंस द ग्लेशियर्स एंड इज हॉरिबल. अभी यहाँ पे देखें कोऑर्डिनेशन में ग्लोबल वार्मिंग अफेक्ट्स ह्यूमंस, अफेक्ट्स हो गया प्रेजेंट, अफेक्ट्स है किस किस को कर रहा है, ह्यूमंस को, ग्लेशियर्स को, और आगे भी ये किसके साथ कोऑर्डिनेशन होना चाहिए, ह्यूमंस ग्लेशियर और इसके साथ होना चाहिए. अगर सपोज हमारा सेंटेंस यहीं पे ख़त्म हो जाता है और एक और क्लॉज बन जाती है, तो फिर ऐसे बनेगा ग्लोबल वार्मिंग अफेक्ट्स ह्यूमन बीइंग्स एंड ग्लेशियर्स एंड इट इज़ हॉरेबल, या जो ना वो ये हॉरेबल है, तो ये फिर नई क्लॉज बन जाएगी. लेकिन अगर इसको कोऑर्डिनेशन करनी है तो फिर क्या, ग्लोबल वार्मिंग अफेक्ट्स ह्यूमन ग्लेशियर्स एंड आप कह लें कॉजेस क्या होगा, हॉरेबल रिजल्ट्स, ऐसे भी बना सकते हैं, लेकिन यहाँ पे पीछे नाउन है आगे क्लॉज है, तो ये ऐसे कोऑर्डिनेशन नहीं हो सकती. द रॉबर्स सर्च ऑल द हाउसेस
द रॉबर्स क्या होगा, सर्च ऑल द हाउसेस बट दे डिडेंट टेक ऑल द बिलोंगिंग, दे डिडेंट होगा या डिडेंट होगा, दे लगाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि यहाँ पे द रॉबर सब्जेक्ट मौजूद है और बट के बाद हमें दोबारा से दे लगाने की ज़रूरत नहीं है, एंड बट डिडेंट टेक ऑल द बिलोंगिंग्स होगा. उसके बाद द फार्मर्स ग्रू एवरी टाइप ऑफ वेजिटेबल्स बट फार्म्ड फ्रूट्स, क्या होगा यहाँ पे, द फार्मर्स ग्रू एवरी टाइप ऑफ वेजिटेबल्स. अभी यहाँ पे बट है तो समटाइम ऐसे भी देखना है कि ये जो कोऑर्डिनेट कनेक्शंस होते हैं वो ओपोजिट भी बनाते हैं, कुछ पैरेलल या सिमिलैरिटी का कोऑर्डिनेशन डेवलप करते हैं, कुछ ऑपोजिट के लिए, कुछ अल्टरनेटिव के लिए, कुछ रीज़न के लिए, कुछ रिजल्ट के लिए. जैसे सो रिज़ल्ट के लिए होता है, एज जो है वो रीज़न के लिए होता है, उसके अलावा फॉर भी रीज़न के लिए होता है. तो इन दिस वे ये कोऑर्डिनेट कनेक्शन कोई ना कोई सेंस रिलेशनशिप भी बनाते हैं. तो अब यहाँ पे चूंकि बट ओपोजिट होना चाहिए, ग्रीव जो है वो आपका पास्ट में है तो बट के बाद हमने पास्ट टेंस इस्तेमाल करेंगे. तो बट चूंकि ओपोजिट को शो कर रहा है तो इसका मतलब ग्रीव तो किया लेकिन फार्म नहीं किया फ्रूट्स को, तो बट डिडेंट फार्म फ्रूट्स होगा, तब इसके साथ कोऑर्डिनेशन करेंगे. तो ये कोऑर्डिनेशन डेवलप करते हुए याद रखना है, ग्रीव फार्म पास्ट में है तो बट के बाद भी पास्ट में होना चाहिए, लेकिन बट जो है ना एक और चीज़ भी इंडिकेट कर रहा है पास्ट शो करने के अलावा, कि अगला जो जो क्लॉज है वो किस में होनी चाहिए, वो नेगेटिव में होनी चाहिए या पहले वाले के ओपोजिट में होने चाहिए. ओपोजिट में जाहिर है पहला पॉजिटिव है दूसरा नेगेटिव में हो जाएगा. अगली सेंटेंस में देखिएगा, इट इज़ डिफ़िकल्ट टू ऑपरेट अ कंप्यूटर देन, क्या होगा. अब यहाँ पे देन से पहले स्ट्रक्चर इस्तेमाल किया, टू ऑपरेट है, इन्फिनेटिव है, तो एंड देन के बाद टू सॉल्व हो जाएगा, मैथमेटिकल प्रॉब्लम है. दिस नो दिस टॉपिक गोस ऑन, द ट्रेडर्स ऑफ कराची विल ओपन आइदर देयर शॉप्स टुमारो और सबमिट देयर कीज, क्या होगा, एट चीफ मिनिस्टर्स ऑफिस. दिस इज टुडेज न्यूज, द ट्रेडर्स ऑफ कराची विल आइदर, अब देखना आइदर और आर किस किस को कोऑर्डिनेट कर रहा है. अब आइदर के बाद देयर शॉप्स है टुमारो और आर के बाद सबमिट है देयर कीज है, तो अब यहाँ पे इसका मतलब है ये पैरेलल नहीं है, क्योंकि आइदर के बाद हमने इस्तेमाल किया नाउन, इस्तेमाल किया नाउन फ्रेज इस्तेमाल की, आर के बाद हमने इस्तेमाल किया वर्ब जो है ना इस्तेमाल किया, तो दिस इज़ नॉट कोऑर्डिनेशन. तो इसको कोऑर्डिनेट करने के लिए हम आइदर को भी उसके वर्ब से पहले ले जाएंगे, तो ऐसे बनेगा द ट्रेडर्स ऑफ कराची विल आइदर ओपन देयर शॉप और सबमिट देयर कीज, तो इस तरह से आइदर के साथ भी वर्ब आ जाएगा और के बाद भी वर्ब आ जाएगा, तो इस तरह से वी कैन डेवलप कोऑर्डिनेशन. अगले सेंटेंस में देखिएगा, नीदर अहमद हैज़ टेकन द क्लास नॉर रिक्वेस्टेड टू द प्रिंसिपल फॉर लीव, अब नीदर और नॉर में कोऑर्डिनेशन देखनी है. नीदर के बाद अहमद है यानी सब पूरी क्लॉज है, लेकिन रिक्वेस्टेड वाले में सब्जेक्ट मौजूद नहीं है, तो यहाँ पे दोनों में पैरेलल स्ट्रक्चर होना चाहिए. नीदर अहमद हैज़ टेकन द क्लास नॉर ही जो ना वो हैज़ रिक्वेस्टेड टू द प्रिंसिपल फॉर द लीव. फिर मोर ओवर यहाँ पे पहले में आपका प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है और दूसरे में क्या है एक पास्ट टेंस इस्तेमाल किया गया, तो ऐसा वर्ब के साथ कोऑर्डिनेशन नहीं होनी चाहिए. ये दोनों पैरेलल स्ट्रक्चर होगा, हैज़ टेकन और हैज़ रिक्वेस्टेड, लेकिन उसके साथ सब्जेक्ट भी लगाना है. दे डिस्कस नॉट ओनली द आर्टिकल बट दे आर्ग्यूड ऑल्सो इट्स रिव्यू, नॉट ओनली बट ऑल्सो को दोनों किसको मिला रहे हैं, अब ज़रा देखिएगा कहाँ कहाँ मिला रहे हैं. नॉट ओनली के बाद आर्टिकल है, नाउन है, बट ऑल्सो के बाद दे एग्रीड है, ये पूरी क्लॉज है बट के बाद. तो ऐसी सूरत में हम यूज़ करेंगे, क्या यूज़ करेंगे, अब नॉट ओनली जो ना वो क्या है आर्टिकल है बट ऑल्सो दे एग्रीड. अब यहाँ पे इसका मतलब है कि यहाँ पे हमने पैरेलल बनाना है, तो पैरेलल तो पहले बट ऑल्सो को इकट्ठा करेंगे, बट ऑल्सो को इकट्ठा किया तो दे आर्ग्यूड इट्स रिव्यू, तो इसका मतलब है कहाँ पे लगाएंगे नॉट ओनली के वो दे आर्ग्यूड इट्स रिव्यू के साथ कोऑर्डिनेट कर जाए. तो ज़रा उठाएं नॉट ओनली को कहाँ पे ले जाएंगे, दे से पहले ले जाएंगे, तो क्या होगा नॉट ओनली दे डिस्कस द आर्टिकल बट ऑल्सो दे आर्ग्यूड इट्स
रिव्यू, इस तरह से हम इसको कोऑर्डिनेट करेंगे। और ऐसे भी कह सकते हैं कि यानी जिस तरह से पैरेलल स्ट्रक्चर, दे नॉट ओनली डिस्कस द आर्टिकल क्या होगा बट आल्सो आर्ग्यूड इट्स रिव्यू, ऐसे भी हम कर सकते हैं, लेकिन पैरेलल होना चाहिए। अगर वर्ब है तो वर्ब है, पूरी क्लॉज है सब्जेक्ट के साथ तो पूरी सब्जेक्ट के साथ क्लॉज है, नाउन है तो नाउन है, आगे भी नाउन है, फ्रेज है तो आगे भी फ्रेज है। ईदर आर एफ लाइक्स टू मीट हिम, ईदर आर एफ लाइक्स टू मीट हिम आर डजंट लाइक सीइंग हिम। अब यहाँ पे ईदर और आर किसको मिला रहे हैं, आर एफ लाइक्स टू मीट हिम, आर जो ना वो उसके साथ भी क्या होगा, हमने सेम स्ट्रक्चर इस्तेमाल करेंगे, इधर आर के साथ है तो इसी तरह से आर ही डजंट लाइक सीइंग हिम होएगा। नॉर्मा वॉन्टेड टू एक्सेप्ट द ऑफर, प्रेस द बटन, इम्प्रूव द लिविंग स्टैंडर्ड एंड टू हैव अ टूर टू यूरोप। तो यहाँ पे एक चीज़ याद रखनी है, अब चूंकि हमने कहा था कि इन्फिनिटिव को हम दोनों तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी सभी के साथ टू लगा लें जब स्ट्रेस करना हो, एम्फसाइज करना हो, या एक के साथ टू लगा लेंगे, बाकी कॉमा के साथ सिंपल वर्ब की फर्स्ट फॉर्म इस्तेमाल करते जाएंगे। अब टू एक्सेप्ट द ऑफर है, प्रेस द बटन है, इम्प्रूव है, ये तो कोऑर्डिनेटेड है क्योंकि टू के साथ ये इस्तेमाल हो रहे हैं, ये टू लिखा हुआ है यानी मौजूद है लेकिन लिखा नहीं जाएगा, टू प्रेस टू इम्प्रूव लेकिन लिखा नहीं है हमने, लेकिन इसकी एग्जिस्टेंस मौजूद है जिसको हम नल जो ना वो इन्फिनिटिव या नल कैटेगरीज है, ये सिंटैक्स में हम समझते हैं ग्रामर में कि जब हमारे पास कैटेगरी मौजूद होती है लेकिन वो लिखी नहीं जाती उसको हम नल कैटेगरी कहते हैं। ये क्या होगा, इन्फिनिटिव जो है उसका टू नल है यानी मिसिंग है, और या मौजूद है लेकिन लिखा नहीं गया क्योंकि ये अंडरस्टूड हो गया विद द पैसेज ऑफ टाइम कि यहाँ पे उसकी एग्जिस्टेंस मौजूद है। अब यहाँ पे सभी में हमने फर्स्ट फॉर्म इस्तेमाल की लेकिन लास्ट पे एंड के बाद हमने टू हैव लगा दिए, तो ये कोऑर्डिनेटेड नहीं है, इसका मतलब सभी के साथ इस्तेमाल नहीं करें, या तो सभी के साथ इस्तेमाल करेंगे तो फिर तो टू हैव सही है, फिर ऐसे बनेगा टू एक्सेप्ट द ऑफर, टू प्रेस एंड टू इम्प्रूव एंड टू हैव, लेकिन अब चूंकि उसके पीछे वालों के साथ नहीं है तो इसके साथ भी हैव अ टूर टू यूरोप हो जाएगा। मैनी पार्टिसिपेंट्स लाइक आस्किंग क्वेश्चन, लिस्टिंग टू द गेस्ट स्पीकर्स एंड टू बी विजिलेंट। तो अगेन यहाँ पे पहले जेरेंड है, आस्किंग, लिसनिंग, और यहाँ पे भी जेरेंड होना चाहिए, बीइंग आ जाएगा टू बी की बजाय। द फॉलोइंग एक्शन कैन बी एग्जीक्यूटेड एट द एम्पोरियम। अभी यहाँ पे लिस्टिंग की सूरत में भी ये कोऑर्डिनेशन होती है, लिस्टिंग में चूँकि हम कॉमा का इस्तेमाल करते हैं तो ऐसी सूरत में हम क्या यूज़ करेंगे, यहाँ पे भी पैरेलल स्ट्रक्चर इस्तेमाल करेंगे। बाइंग क्लोथ्स है, ईटिंग फास्ट फूड्स है एंड ट्रांजेक्टिंग मनी, ट्रांजेक्टिंग मनी होगा क्योंकि बाइंग, ईटिंग और ट्रांजेक्टिंग के साथ होगा क्योंकि पहले जेरंड है, तो आगे हम कोई और कैटेगरी ऑफ वर्ड इस्तेमाल नहीं करेंगे। शी राइट्स एन आर्टिकल एंड गॉट इट पब्लिश्ड इन द रीडाउन जर्नल। तो राइट्स एन आर्टिकल प्रेजेंट में है तो एंड के बाद भी वही स्ट्रक्चर इस्तेमाल करेंगे, एंड गेट्स इट पब्लिश्ड इन द रीडाउन जर्नल। Yesterday we played a tournament to win all the matches होना चाहिए and celebrated our victory। अब यहाँ पे we played है तो played के साथ coordinate है win की और celebrated की। अब यहाँ पे देखिएगा celebrated as adjective इस्तेमाल करते हैं, celebrated as a verb इस्तेमाल करेंगे, ये दोनों की pronunciation में difference होगा। We played और प्लेट के साथ विन जो है फर्स्ट फॉर्म है, ऐसा नहीं हो सकता, ये वन होगा और सेलिब्रेटेड होगा। दिस वॉज ऑल अबाउट पैरेलल, वी विल मीट इंशाल्लाह इन द नेक्स्ट लेक्चर, दैट विल बी आल्सो ऑन पैरेलल स्ट्रक्चर्स एंड कोऑर्डिनेशन। फर्दर मोर इसको हम एक्सप्लोर करेंगे, दैट विल बी समड अप इन द नेक्स्ट लेक्चर, और ऑल अबाउट फर्स्ट डे। और फॉर दिस लेक्चर यू कैन सब्सक्राइब KBL अकेडमी ऑफ इंग्लिश ऑन यूट्यूब एंड विजिट KBL.com.pk ऑन वेबसाइट फॉर द नोट्स। इफ़ यू हैव एनी क्यूरी यू कैन राइट ऑन इन द कमेंट बॉक्स फॉर सजेशन फॉर योर यू कैन क्यूरीज एंड एनी सॉर्ट ऑफ क्वेश्चन। नेक्स्ट टाइम सी यू इंशाल्लाह, अल्लाह हाफिज़।